साहब आप ऑन कर देना। हाँ जी तो शुरू करो। अच्छा, रिपोर्ट क्रिएट करने के लिए रिपोर्ट हम डिज़ाइन कर रहे हैं। बेसिकली वो लिस्ट हमें दिखानी किसी भी चीज़ की। उसके लिए हमें सबसे पहले एक व्यू क्रिएट करना पड़ेगा। रिपोर्ट में मैं देखना क्या चाहता हूँ, डिफरेंट हम उसमें कॉलम्स डिस्प्ले करवाते हैं। अभी हम सिंपल एक रिपोर्ट बना रहे हैं, आगे 2 से 3 रिपोर्ट्स हम बनाएंगे जो होंगी हमारी अलग से। जैसे कि इसमें लेट्स हैरी ऑन प्रोडक्ट। मैं चाहता हूँ कंप्यूटर में ही, मेरे सॉफ्टवेयर में ही एक रिपोर्ट ओपन हो जो कि मुझे ये डिटेल दिखाए, प्रोडक्ट कोड, प्रोडक्ट नेम, बार कोड, एक्टिव, सेल रेट, परचेज रेट। तो इसका मैं एक व्यू बनाऊंगा। व्यू कैसे बनता है, क्रिएट व्यू, व्यू का नाम VW प्रोडक्ट एड्स, ये इसका सिंटैक्स है। नहीं यार, यहाँ से पेज उसका खुल गया। अच्छा, इसे मैं जैसे क्लिक करता हूँ एग्जीक्यूट, उसने एक व्यू क्रिएट कर दिया जो कि व्यू हमें क्या देगा, ये चीज़ें देगा। इसकी फिर हम रिपोर्ट मतलब रजिस्टर करते हैं। उसके लिए हमें एक रजिस्टर कोड का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा। अभी ना मैं जस्ट डायरेक्ट इंस्टॉल कर रहा हूँ, आपने ना इसे कॉपी कर लेना, बाकी को भी देना है। रजिस्टर कोड 10 इसमें होगा इसका सेटअप। इसे हम इंस्टॉल करते हैं, इसके अंदर इसकी की भी होगी, इसकी चाहिए हमें। रिपोर्टिंग जो आप बिलिंग करते हैं, बिल्डिंग करते हैं, वो इसमें पहले रिपोर्ट डिज़ाइन होती है, वो रिपोर्ट इसमें एम्बेड होती है। फर्स्ट स्टेप में हम देखेंगे कि रिपोर्ट बनती कैसे है। हाँ हाँ, जैसे हमने वो सीक्वल का बनाया था, इसका खैर वो सीन तो नहीं है, इसे जस्ट हमने डाटा देना होगा, डाटा सोर्स देना होगा। तो नहीं नेट होना चाहिए। सर दोनों के पास सिस्टम की इंफॉर्मेशन। इसका काम पता क्या है, रिपोर्ट हमने बना दी, फिर हमने उसे डाटा सोर्स देना बस। और डाटा सोर्स हम उसके ज़रिए क्यूरी के ज़रिए दे देंगे। वो क्या करेगा, फ्रंट एंड से उसे जैसे कमांड आएगी वो आएगा इस रिपोर्ट के पास, रिपोर्ट के कॉलम सारे डिस्प्ले कराएगा, फिर जाएगा डाटा के पास, डाटा के लिए SQL सर्वर के पास जाएगा, वहाँ से सारा डाटा उठा के यहाँ लेके आएगा और रिपोर्ट में आके फिल करवा देगा। और मैं दिखाता हूँ कैसे होता है। जैसे हम लोग डाटा रीडर यूज़ करते हैं या कुछ इस तरह से यूज़ करते हैं। ये इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लगता है। नहीं वैसे भी सिस्टम से कुछ की बात है।
बस वही है, ये बात नहीं है ऐसा 20% उसको क्रेडिट चलना हाँ जी 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 फुल टाइम मोड़ वाली कोठी साइड कौन सा रोड है, कौन सी कॉलोनी है? अंसारी चौक वाली साइड से मोड़ वाली कोठी आती है, काफ़ी मशहूर है वो। सारी चौक सर, ये तो फिर बस फोटो वाली साइड बोल मतलब ये जो टी चौक आता है, टी चौक क्रॉस करके लेफ्ट साइड कौन सा ब्लॉक है आई है या पता नहीं जी इस तरह से वहाँ लोकल स्कूल लोकल कॉलेज सही है मुझे ये तो सब लोकल है। अच्छा, हमने ये व्यू बना लिया, इस नाम से हमें इसे एक्सेस कर सकते हैं। तो रिपोर्ट में भी हमने ये चीज़ें दिखाई हैं, इसे फिर हमने अरेंज करना है। रिपोर्ट पे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है, सॉफ्टवेयर व्यू प्रोडक्ट लिस्ट के नाम से कोई भी नाम तो कोई भी रख सकते हो, नाम का कोई मसला नहीं है। यानी कि जो यहाँ पे यूज़ करेंगे वो वहाँ पे यूज़ करेंगे। ये रिपोर्ट को लिंक डायरेक्ट करवा देंगे हम इस व्यू के साथ, वो ये वाले कॉलम हमें दे देगा और ये डाटा भी दे देगा। मैं दिखाता हूँ किस तरह से होगा। ये JQA ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਲ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸਿੰਗਲ ਪੇਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਦੂਸਰੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਵਰਕ ਕਰਨੀ ਪਈ ਤੇ ਦੇਖਾ ਉਸੇ 100% ਤੇ ਵੀ ਰਿਸਪੌਂਸਿਵਨੈਸ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੈ ਪਈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਐਸਾ ਉਹ ਸਕਰੀਨ को परसेंटेज ਵੱਡੀ ਕਰਨੇ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ੂਮ ਆਊਟ ਕਰਨੇ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਟਾਈਮ ਵੀ ਉਹ ਰਿਸਪੌਂਸਿਵਨੈਸ JQA ਉਹਦੇ ਤੇ ਪਰਫਾਰਮ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀ ਕਲਾਸ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਕਿ ਇਸ਼ੂ ਇਹ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਟੈਬ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇजेस हैं ना जिन्हों पे मल्टीपल टैब्स हैं वो टैब्स से उत्ते वो जावास्क्रिप्ट इंप्लीमेंट थी पेज लोड तो थी भी नहीं है जबकि कई टैब के उत्ते जिवें पेज लोड होते तो वो टैब वाले पेज जैसे कोई इवेंट उत्ते क्लिक करने या कि नहीं भी क्लिक करने तो वो जावास्क्रिप्ट मतलब डिटैच थी वो ग्रिड दोबारा मतलब नॉर्मल कंडीशन है जहाँ ASP ग्रिड ओवल सपोर्ट बन गया पूरा पेज सपोर्ट बन गया कुत्ते को स्पेलिंग क्या होता है? अस्सलामुअलैकुम, मैं इनके ऑफिस आ तो पहुँच गए 9 नंबर तू कितना है आना क्या मैं तू पहुँच गए तू पहुँच दे रहे मैं पहुँच गया चल तुम देखो मैं आधा पे सर मैं बेगम 15 मिनट तक आती है 9 नंबर बैठा है बिजनेस सेंटर है ओके सर छुट्टी मिली है कर सकते वगैरह
सारा तुम खा चुके हैं खाना सारा तो खा चुके हैं इसके साथ तो लेवल हो गया अब मेरे नहीं करेंगे सामने तो मशा और बस मशरूफ हूँ और जॉब में फिर से चेंज करना शायद बताया था आप लोगों ने जी सर पेप्सी में वो करते शुक्रिया सर वो आपकी हो गया फिर कोई पेप्सी में सर अच्छा नहीं भी फिर हम वहाँ पे पढ़ने हैं वैसे नहीं अभी वहाँ पे देखने वैसे मिलने के बहाने आ रहे हैं। वहाँ पे देखेंगे ना सुबह टाइम क्या है किस तरह से टीजर भी वैसे सर ये बंदा अच्छा है हर महीने का उसने कहा था जो बंदे को खिलाया था अभी ऑफिस ने भी खिलानी है वो खिलाए आपके बाद ऑफिस में खिलानी तो फिर से ना ऐसा भी हो सकता है अगर मुझे बता दो चलो चलो आज तो इसकी तरफ हो जाए अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम हाँ आ गए ये शुएब की मुझे कॉल है कहता मैं पहुँच गया हूँ दुकान में बना पे तो कहता जल्दी पहुँच मान आ गया मान आ गया तो थोड़ा बिठाया मैं 10-12 मिनट में निकलता हूँ यहाँ से हाँ भाई सर कितना है तारा छठी करके ना घर में माना मेरा से बेटा पैदा खैर मुबारक ते वो हुण घर में माना दी हुण ऐसा वैसे सर नो प्रॉब्लम हुण मैं इतना आया तो बाहर पता चले मेहमान आए बैठे थे करीबी दोस्त है भी नो प्रॉब्लम ठीक है हाँ वो मैं कर देना बाकी थोड़ी मैं मदद आसान नहीं वो कोई प्रॉब्लम नहीं वो तो सब हमें ऑनलाइन ही गिन सकते हो इन तरह आवन वनने जरा टाइम लगता ना उनकी बचत थी वैसी सर ऑफिस में कैनल चेंज करना पे पेप्सी जॉब थी गई है इतना शिफ्ट में एज अ सीनियर .NET डेवलपर HP मैंगो मतलब 2 मिनट दे रहे हो उन्हें हमारे हमारे को लाना सीनियर डेवलपर सीनियर .NET डेवलपर कह रहे ना ये .NET है बेसिकली इसे .NET फ्रेमवर्क है लैंग्वेज उसमें डिफरेंट है उसमें VB भी है ASP भी है अच्छा यार ये देखो इधर क्रिस्टल खाली ज्वाइनिंग दिए मुझे अपॉइंटमेंट लेटर हमने क्रिस्टल चलिए आने से पहले करता भी क्लोज दोबारा से ये आ गया अब इसमें ये आया सबसे पहले कहते हैं क्रिएट न्यू क्रिस्टल रिपोर्ट डॉक्यूमेंट तो मुझे कहते हैं यूजिंग रिपोर्ट भी है ऐसे जाएंगे उसके बाद एज अ ब्लैंक है ब्लैंक दिखाएंगे तो वो खाली दिखा देगा और ओपन एंड एग्जिस्टिंग अगर कुछ ऑलरेडी है तो उसे ओपन कर देगा ओके अब यहाँ पर भी कह रहा है कि क्या हो स्टैंडर्ड हो टैब हो इस तरह से हो क्या हो हमें चाहिए स्टैंडर्ड या ब्लैंक हो ऊपर ब्लैंक की भी ऑप्शन है ये जैसे ही करेंगे वो यहाँ पे आके हमसे कनेक्शन की इंफॉर्मेशन लेगा कनेक्शन की इंफॉर्मेशन इसके लिए आपको माउस मतलब
अब कनेक्शन हमने बनाना है, यहाँ पर डिफरेंट डेटाबेसेस हैं, किसी के साथ भी हम इसे कनेक्ट कर सकते हैं। हम आएंगे क्रिएट न्यू कनेक्शन, इसमें OLEDB एडियो जो हम यूज़ कर रहे हैं कनेक्टेड आर्किटेक्चर से कहते हैं। ये विंडो ओपन हो गई, इसमें आ रहा है ये देखिए ये वाली ऑप्शन प्रोवाइडर फॉर SQL सर्वर। ओके, यहाँ पर देंगे सर्वर नेम, इसे पहले क्लिक करेंगे, उम्मीद है ये खुद ही लेके आ जाएगा। या यहाँ पे देंगे उसका लॉगिन ऐसे, यहाँ पे देंगे पासवर्ड 8 इसका भी वही है। हाँ, मतलब इस सर्वर की हम इंफॉर्मेशन देंगे ना यहाँ पे। फिर इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, ये सारी डेटाबेसेस भी लेके आ जाएगा। ये बेसिकली हम इसे सर्वर रिपोर्ट को सर्वर के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, कनेक्टिविटी उसकी हो रही है। यानी कि हमने जो वहाँ पे प्रोजेक्ट बनाया उसमें प्रोजेक्ट नहीं, डेटाबेस के साथ, उसमें हम क्या करते थे, उसमें हम कनेक्शन स्ट्रिंग बनाते थे। कनेक्शन स्ट्रिंग भी तकरीबन ऐसे ही बनाते थे। यानी कि सर जो हमने अब जैसे आपने पोज के नाम से एक बनाया था, तो अब ये पोज वगैरह कुछ नहीं बताना पड़ेगा ना, अभी यहाँ पे आएगा ना वो, यहाँ पे वही डेटाबेस आएगी, तो उसे सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगता है, पता नहीं डेटा सर्वर यही है वो कौन सा है, इसी के नाम से तो काम जी सर। चलो अभी तब तक यार दिन तक तब तक हम जैसे कनेक्शन भी है। यहाँ से फ्री होकर फिर करें। कोई गेम में जा रहे थे नेक्स्ट इसी वाला जी सर इसी ऐसे 2 ये सारी डेटाबेस ला के हमने पोज में बनाया था व्यू, इसे ओके करेंगे, नेक्स्ट फिनिश। अब इसके अंदर ना पूरा टेबल हमें दे देगा ये पोज के अंदर, ये DBO नहीं, इसके अंदर जो भी है टेबल्स भी आ गए, व्यूज़ भी आ गए और स्टोर प्रोसीजर भी आ गए। हमें तो व्यू चाहिए ना, तो ये टेबल्स हैं, हमने ये व्यू चाहिए, VW प्रोडक्ट, ये हम इसे ऐसे करेंगे, ये इधर आएगा, ये आ गया। नेक्स्ट उसमें पूछे कौन कौन से कॉलम चाहिए, ये वही कॉलम है जो कि यहाँ पे हमने देते हैं 1 2 3 4 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 उसी ऑर्डर से सबको सिलेक्ट करो, ये सारे मतलब ये से सारे कॉलम हमें चाहिए। फिर नेक्स्ट, फिर वो हमसे पूछा कि इनके कोई ग्रुपिंग वगैरह करनी है, हम कहते हैं नहीं। नेक्स्ट फिर वो पूछते हैं इनके कोई फिल्टर्स वगैरह लगानी है, हम कहते हैं नहीं। नेक्स्ट फिनिश। उसने ये रिपोर्ट हमें उठा के दे दी सेम एज इट इज़, जो डाटा यहाँ पे था वही डाटा उसने हमें यहाँ। ये इसका प्रीव्यू सेक्शन है और ये इसका डिज़ाइन सेक्शन है। रिपोर्ट में 7 चीज़ें होती हैं, फर्स्ट फेज़ में हम पढ़ेंगे उसकी 5 चीज़ें, जब हम आगे रिपोर्ट बनाएंगे बाकी की 2 स्टेप उसमें हम पढ़ेंगे। इसमें 5 सेक्शन होते हैं, रिपोर्ट हेडर, पेज हेडर, डिटेल, रिपोर्ट फुटर और पेज फुटर, ये इस तरह की चीज़ें हैं। अच्छा, रिपोर्ट हेडर क्या कहलाता है, ये सुप्रेस हुआ बेसिकली। रिपोर्ट हेडर ये होता है जो कि आपकी रिपोर्ट का टाइटल होता है, जो कि पूरी रिपोर्ट में सिंगल टाइम डिस्प्ले होगा। मतलब अगर आपकी रिपोर्ट 5 पेजेस की है तो वो रिपोर्ट के स्टार्ट में ही सिंगल टाइम डिस्प्ले हो जाएगा। इसी तरह से रिपोर्ट फुटर, ये रिपोर्ट फुटर भी आपकी पूरी रिपोर्ट में एक बार डिस्प्ले होगा। अगर आपकी रिपोर्ट 5 पेजेस की है तो आखिरी पेज में जाके ये डिस्प्ले होगा। इस तरह से रिपोर्ट हेडर टॉप में पूरी रिपोर्ट में सिंगल टाइम और रिपोर्ट फुटर पूरी रिपोर्ट के लास्ट में सिंगल टाइम। इस तरह से पेज हेडर, पेज हेडर ये है कि आपके रिपोर्ट के हर पेज के ऊपर डिस्प्ले होगा। लाइक आपके 5 पेजेस हैं, हर 5 पेजेस के ऊपर जाएगा, सबसे ऊपर रिपोर्ट हेडर, पहले पेज पे फिर पेज हेडर, इस तरह से। और ये डिटेल वाला पोर्शन है, ये असलन आपका डाटा है जो डिटेल में आ रहा है ना, ये आपका डाटा, ये ऊपर सारे कॉलम हैं, इसे आप उठा के अरेंज कर सकते हैं आगे पीछे।
सर इसके अंदर कीमतें क्या हैं? भाईजान ये डिज़ाइन मोड में है, प्रीव्यू मोड में आएंगे तो उसमें कीमतें भी दिखा देगा। ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे। ये प्रीव्यू मोड में आएंगे तो वो उसमें कीमतें भी दिखा देगा। ये सर फॉल क्या है? वो जो हमने एक्टिव और डीएक्टिव किया हुआ था। अच्छा इसमें देखो, इसमें ना आप डिज़ाइन मोड में भी इसकी सेटिंग कर सकते हैं और प्रीव्यू मोड में भी कर सकते हैं। सर वो जो आपने बनाया था इनवॉइस में इनवॉइस डिटेल वाला, वो इसमें रिपोर्ट, हाँ वो इसी पे बनती है असल में, वो भी हम बनाएंगे, लेकिन पहले ये चीज़ें, इसके बाद हम वहाँ पे जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, हेलो हेलो, हाँ जी, निकलदा पे यार, तो निकलदा पे आंदा पे बस यार, आंदा पे कौन से मुझे तक पहुँच गया, तू कौन से इतनी देर में पहुँच गया, मैं हूँ अंदर वन ना तो अमान आया खड़े होते अंदर बोले इतनी देर में मैं पहुँच गया, घर वन अमान खड़े थे इतनी देर तक अंदर बोले सी, इतनी देर में पहुँच गया था यार, आंदा पे मसला रखा है। मदरसे वाली जरी गली है भाई ना, वो मदरसे वाली गली च आ गए, वो गली सीधी वैसे सीधी बन के उल्टे हाथ दे उत्ते आसी एक भाई, मतलब हाली मेन रोड टू इंटर थे मदरसा हाँ मदरसे वाली गली वैसे जिवें मदरसा ख़त्म थी सी उन्हें नाल गली वेंदी पई अंदर, हाँ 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 जी हाँ जी हाँ, वो गली अंदर वैसो, वो गली अंदर वैसो तो इतना दूर वैसे हैं जिमें सारे घर तो लाइन है पे ना दूर, इतना दूर वैसे हैं तो अगू आने के ना वो नवा टफ टाइल वाला रोड शुरू थी वैसे जिमें वो शुरू थी सी वो गली तू उल्टे हाथ मोड़ वैसे उल्टे हाथ उल्टे हाथ मोड़ हाँ वो अगली गली थी तुसा पिछली गली तुसा मतलब हाँ ये पिछली गली तो मतलब तुम लेफ्ट टर्न करे सो वो याद है सी, हाँ थोड़ा जिहा गुआन वैसो ना टफ टाइल यहाँ सी, लेकिन वो बिल्कुल थोड़े पोर्शन था सी जितना शुरू थी वे हुन नाल ही उल्टा गली वेंदी पई है, वो गली मुड़सो तो अभी वैसो घर आ सी, घर का तो पता है ना, खान हाउस लिखा पिया उसी हाथ खान हाउस, हाँ खान हाउस लिखा पिया उसी जी हाँ, आ गई गली ये गली मुड़ो थोड़ा गुड़े सो सीधे हाथ देते आसी, भाई हाँ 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 यो मैं फ़ोन करेगा एक नाम साथी वाली गली है, कोई बात नहीं। अच्छा ये वो कॉलम है जो सारे रिपोर्ट के अंदर आ रहे हैं, इन्हें आप छोटा बड़ा भी कर सकते हो, आगे पीछे भी कर सकते हो, जिस तरह से भी अरेंज करना चाहो कर सकते हो। हेलो आ गए आप, पहुंच गए, अमान घर है, हाँ हाँ वो बाइक खड़े हैं, हेलो अच्छा ये वो कॉलम है जो हमने डिफाइन किया, आप जस्ट सिंपल अभी यहाँ तक आ गए। अच्छा इसमें हम बाकी ऑब्जेक्टिव ये वाला पोर्शन है सप्रेस हुआ पड़ा, ये पेज नंबर आ रहा है नीचे, ये वाला ये ऑटोमेटेड रिपोर्ट का अपना होता है, ये देखो ये क्या सर? पेज नंबर, इसे मैं सेव करूँगा तो यहाँ से नाम पूछेगा, सर ये फाइनली रिपोर्ट बनानी है, वो और चीज़ है फाइनल रिपोर्ट वो बैठे वहाँ बैठ के बना रहे हैं, और ये इसकी साथ प्रोडक्ट, हाँ ये उसकी एक्सटेंशन है, RPT प्रोडक्ट लिस्ट डेस्कटॉप के ऊपर मैं से सेव करवा देता हूँ, ये सेव होगा, इसे बंद करो, इसके बाद में ये यहाँ पे आ गया, इसके ऊपर डबल क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटेड
फिर से रिपोर्ट में जाके इसे ओपन कर दें। यहाँ पे पहले मैसेज दिखाएगा, उसे ओके कर दो, उसके बाद ये खुल जाएगी। ठीक हो गया, ओके। यहाँ पर काफ़ी है। इसे आप ऊपर नीचे करोगे तो दरमियान में गैप उस हिसाब से फिट होता है। इनके अंडरलाइन ख़त्म करना चाहते हैं तो ये आप करेंगे, ख़त्म हो गया, ये ख़त्म, ये ख़त्म। वैसे भी ऑफिस माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से मिलते नहीं इस तरह से इनके कॉलम को भी आप छोटा बड़ा कर सकते हो, स्पेसिंग डाल सकते हो, स्पेसिंग इसमें नहीं है तो यहाँ से प्रोडक्ट नेम, यहाँ पे स्पेस, सेव इट, स्पेस, ये काम करेंगे। ओके, यहाँ तक काफ़ी है, बाकी इसकी थोड़ी सेटिंग कर देंगे। इसी तरह से आप, मैंने तो एक रिपोर्ट बनाई, आप 3 से 4 रिपोर्ट बनाओगे, व्यू भले वही पीछे एक ही यूज़ कर लो, या अपना नया क्रिएट करना है अपना क्रिएट कर लो। इसमें भी है ना प्रोडक्ट का, ये बस इसमें एक व्यू अपना क्रिएट कर लो, उसमें ये चीज़ें आएंगी 1 2 3 4 5, इसको स्टार्ट कर लो। ठीक हो गया।